खुशी मनाने की बात तो नहीं है, ये तो 1 साल कम हो गया। मेरी ज़िंदगी में से मैं अपनी कब्र के 1 साल और करीब चला गया। कितने नौजवान क्या बूढ़े क्या मोबाइल से खेल खेल अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, गेमों में ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, चैटिंग में ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं। वक्त एक कीमती चीज़ है। तो बहुत से लोग 1 अप्रैल को नया साल मनाते थे, तो उनको लोग उन पर मजाक उनका उड़ाते थे। यहाँ से 1 अप्रैल फूल